दोस्तों HPSSC ने जैसे ही जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT 817 के लिए टाइपिंग शेड्यूल जारी किया, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम्स आई, या तो उनके कोई ना कोई एग्ज़ाम्स हैं उसी डेट को, या फिर वो थोड़े से मेडिकली फिट नहीं हैं, या फिर कुछ और रीज़न्स हैं। जो भी हो, तो उन्होंने हमें व्हाट्सएप किए, मैसेजेस किए काफ़ी सारे। तो हमने उनसे ये कहने को कहा कि HPSSC को आप एक लीगल ईमेल करिए। ईमेल आईडी उनकी दी रहती है हमेशा HPSSC की, या फिर पर्सनली आप विज़िट कर सकते हैं हमीरपुर, अगर आप यहाँ से हैं, नज़दीक हैं। तो इस वजह से HPSSC यानी कि हमीरपुर बोर्ड ने नया शेड्यूल जारी किया है टाइपिंग का, तो इसको ध्यान से देखिएगा अगर आप इस टेस्ट के लिए अपेयर होने जा रहे हैं। इसकी PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा टेलीग्राम का ऑफिशियल चैनल है 95 HP स्टडीज़। आपको यहाँ पे जाना है और जो लेटेस्ट PDF फाइल है यहाँ पे 817 रीशेड्यूल, इसको आपने डाउनलोड करना है। इसमें लिस्ट मिल जाएगी आपको। तो अब इन स्टूडेंट्स की ये जो लिस्ट यहाँ पे दी गई है, सब कुछ दिया गया है कि पहले इनका टाइपिंग टेस्ट कब था, अब न्यू डेट जो है कब है, रोल नंबर वगैरह दिया गया है और नाम भी इनके दिए गए हैं। तो 8 अगस्त को इनकी अब टाइपिंग टेस्ट की डेट है, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स देख लेते हैं, किसने किसने यहाँ पे और कितने एस्पिरेंट्स ने रिक्वेस्ट डाली थी। तो 87 है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 8 अगस्त को इनका टेस्ट होने वाला है, और ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है HPSSC यानी कि हमीरपुर बोर्ड का, कोई फेक नोटिफिकेशन नहीं है। अब दोस्तों सवाल ये है कि आपको भी कोई ना कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। जो भी आपकी एग्ज़ाम डेट है, हो सकता है आपको भी कुछ ना कुछ वहाँ पे प्रॉब्लम हो, आपका कोई एग्ज़ाम हो या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो मेडिकली, तो आप भी सीधा ईमेल करिए HPSSC को। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाइए, नियर बाय हमीरपुर से हो तो पर्सनली विज़िट कर लो। अभी भी चेंज हो सकती हैं आपकी डेट्स वगैरह, अगर अभी तक आपने वहाँ पे नहीं करवाने की कोशिश की है। लेकिन जेन्युइन रीज़न होना चाहिए। आप ऐसे बोलो आगे जाके कि हमारी प्रैक्टिस अभी अच्छे से नहीं हुई है, हमारी डेट चेंज करो, तो ऐसा नहीं होगा। आपका एग्ज़ाम हो उस दिन, आपकी शादी हो उस दिन, या फिर कुछ भी हो, जेन्युइन रीज़न होना चाहिए। आप ग्रस्त हैं किसी बीमारी से, तो आपकी जो एग्ज़ाम डेट है वो चेंज कर दी जाएगी। बाकी टेलीग्राम के ऊपर जुड़े रहना, इन फ्यूचर जितने भी अपडेट्स मिलते जाएंगे वो आप सभी तक हम पहुंचाने की कोशिश करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, वीडियो को लाइक करने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।